हाँ दोस्तों, ये मारुति सुजुकी ओमनी BS3 मॉडल गाड़ी है। ये गाड़ी LPG गैस से ठीक ठाक नहीं चल रहा। इसको क्या प्रॉब्लम हुआ, ये जानकारी के लिए मेरे वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखिए। ये देखो, ये घोटी फिल्टर सेट है। ये फिल्टर ख़राब हो गया। ये फिल्टर ख़राब होने से इंजन का क्या फ़र्क पड़ता है, इंजन में क्या प्रॉब्लम आता है, मेरे वीडियो में देखो और मेरे बात को ध्यान से सुनो। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों का साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि मेरे चैनल में कोई नया वीडियो अपडेट होने से ही आपका पास पहले पहुंच जाए। ये फिल्टर ख़राब होने से इंजन पिकअप नहीं लेता, इंजन का प्लग मिसफायर करता है, इंजन का प्लग मिसफायर होता है। मिसफायर होने से ही कैसे पता चलेगा आपका इंजन का प्लग मिसफायर हो रहा है? इंजन का प्लग मिसफायर होने से ही साइलेंसर से आवाज़ आएगा और इंजन पिकअप नहीं लेगा। बहुत ज़्यादा गाड़ी में यही प्रॉब्लम होता है। हाँ देखिए, इसमें कितना डस्ट जम गया, इसमें डस्ट बहुत ज़्यादा डस्ट जम गया। इसमें एक मैग्नेट रहता है। देखिए ये मैग्नेट है, तो डस्ट पकड़ने के लिए एक मैग्नेट दिया रहता है। हाँ, हर LPG गाड़ी में ये फिल्टर रहता है। ये फिल्टर 25-30 LPG सिलेंडर चलने से ही ये फिल्टर चेंज करना होता है। ये फिल्टर का रेट बहुत कम है, 40-50 रुपया से मिल जाएगा फिल्टर, और एक वायरिंग रहता है फिल्टर के साथ। हाँ देखिए, ये टेफ्लॉन टेप है। ये टेप को व्यवहार करना, टेप व्यवहार करने से गैस लीकेज नहीं होगा। टेप को अच्छी से लगा लेना। देखिए मैंने नया फिल्टर को मैंने डाल दिया इसका बाटी के अंदर। देखिए ये मैग्नेट है, मैग्नेट को कैसे मैंने घुसा दिया, यहीं पर मैग्नेट रहता है। ये वायरिंग है, वायरिंग को ठीक ठाक सेट कर लेना। वायरिंग डिस्टर्ब हो जाएगा तो गैस लीकेज होगा। देखिए ये नाट को मैंने टाइट करूँगा। देखिए ये दोनों साइड दोनों तरफ, कोई गाड़ी में कोई पाइप कोई तरफ रहता है, किस तरफ रह गया वो पाइप आप मार्किंग कर लेना। खोलने का पहले मार्किंग कर लेना। मार्किंग करने से ही पाइप को हिलाना नहीं होगा। देखो मैंने फिटिंग कर दिया। ये जैग है घोटी फिल्टर का, दोनों इलेक्ट्रिक जैग है, इलेक्ट्रिक लाइन रहता है ऊपर में। देखिए ये टैंक है, ये टैंक को पहले मैंने बंद कर दिया, यहीं पर से गैस को मैंने बंद कर दिया। अभी उधर फिटिंग हो गया, घोटी फिल्टर लगाना हो गया। मैंने गैस को यहीं पर से छोड़ रहा हूँ। देखिए गैस को मैंने छोड़ दिया। देखिए गैस से पुश करके मैंने देख लिया गैस आ रहा है। चलिए अभी स्टार्ट करूँगा, देखिए मैंने स्टार्ट कर दिया। देखिए स्टार्ट हो गया। इतनी अच्छा पिकअप ले गया। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके बताना।